ये गाइस तो आ गए हैं हम लोग दलहा पहाड़, देख सकते हैं शिवम भाई। ओ काला वाला इधर देख, आकाश, अनीश, अरे चुलवा बाजा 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 वहाँ पे है अपना। और ये बाजा इसको नीचे ही रखते हैं। और ये धन्नो जिसमें हम लोग आए हैं और ये धनिया भी आ गए 2800 सीसी की गाड़ी से दलहा पहाड़, शानदार जगह। सुबह सुबह एकदम बेहतरीन नज़ारा। यह देखो सूर्य, दलहा पहाड़। फुल व्यवस्था जो कि चालू होने वाला है। ये टमाटर खराब हो गया। अरे यार